हेलो बच्चों, लेट्स सी द क्वेश्चन. सेकेंड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग ऑप्शन ए वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ऑप्शन बी वेंट्रिकुलर डायस्टोल, ऑप्शन सी एट्रियल सिस्टोल, ऑप्शन डी एट्रियल डायस्टोल. चलो बच्चों, कुछ की कॉन्सेप्ट के ऊपर बात करेंगे, थोड़े से चीजों को हम अच्छे से जानेंगे. देखो बच्चों, मान लो इसको एक हार्ट मान लो. हार्ट हमारे कितने चेंबर का होता है बच्चों? 4 चेंबर का. राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल. अब देखो बच्चों, बीच में देखो क्या प्रेजेंट होगा. मान लो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, यहाँ पे जो वल्व होगा उसको हम क्या बोलेंगे? ट्राइकस्पिड वल्व बोल देंगे. क्या बोल देंगे? ट्राइकस्पिड वल्व बोल देंगे. और यहाँ पे जो वल्व होगा उसको हम क्या बोल देंगे? बाइकस्पिड वल्व बोल देंगे. क्या बोल देंगे बच्चों? बाइकस्पिड वल्व बोल देंगे. अब बच्चों यहाँ पे साथ साथ यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है? लंग प्रेजेंट होता है. अभी देखो क्या होगा बच्चों, ध्यान से देखो इसको. लंग से, राइट वेंट्रिकल से ये जा रहा है क्या? पल्मोनरी आर्टरी जा रहा है. तो इस बीच यहाँ पे जो वल्व प्रेजेंट होगा उसको हम क्या बोल सकते हैं बच्चों? सेमी लूनर वल्व. क्या बोल सकते हैं? सेमी लूनर वल्व. और फिर लंग से पल्मोनरी वेन कहाँ पे आ रहा है? यहाँ पे क्या आ रहा है? वो पल्मोनरी वेन. क्या आ रहा है? पल्मोनरी वेन. अब यहाँ से जो जा रहा है टिश्यू के पास, वो क्या है? यहाँ पे एक टिश्यू प्रेजेंट है, इसको हम बोलते हैं एओर्टा. तो यहाँ पे बीच में जो वल्व प्रेजेंट होगा उसको हम क्या बोलेंगे? सेमी लूनर वल्व बोलेंगे. तो बच्चों अभी क्वेश्चन में वापस आते हैं. देखो क्वेश्चन में वापस आते हैं. देखो, नॉर्मली जब क्या होगा, फर्स्ट हार्ट साउंड को हम क्या बोलते हैं? फर्स्ट हार्ट साउंड को हम क्या बोलते हैं? लब बोलते हैं. क्या बोलते हैं? लब बोलते हैं. ये बहुत ज्यादा क्या है? बहुत ज्यादा क्या है? लाउडर है. बहुत ज्यादा क्या है? लॉन्गर है. और बहुत ज्यादा क्या है? लो पिच्ड है. बहुत ज्यादा लो पिच्ड है. कब होगा? जब एट्रियल वेंट्रिकुलर वल्व के क्लोजर होगा. एट्रो वेंट्रिकुलर वल्व के क्लोजर मतलब बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वल्व के क्लोजर होगा. उस टाइम बिगिनिंग ऑफ क्या हो रहा होगा? बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा होगा. बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा होगा. अब देखो बच्चों, फिर से देखो, सेकेंड हार्ट साउंड हम किसको बोलेंगे? किसको हम सेकेंड हार्ट साउंड बोलेंगे बच्चों? किस चीज को हम सेकेंड हार्ट साउंड बोलेंगे? हम डब को बोलेंगे सेकेंड हार्ट साउंड. किसको? डब को बोलेंगे सेकेंड हार्ट साउंड. ये कैसा होता है बच्चों? ये कैसा होता है? ये बहुत ज्यादा हाई पिच होगा. बहुत ज्यादा क्या होगा? हाई पिच होगा. ये उतना लॉन्गर नहीं है, ये उतना लाउडर भी नहीं है. और ये कब होगा बच्चों? जब सेमिलुनर वल्व के क्लोजर होगा. जब सेमिलुनर वल्व के शार्प क्लोजर होगा. सेमिलुनर वल्व के शार्प क्लोजर होगा. और इस टाइम पे क्या होगा? एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा, मतलब बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल होगा. बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर वेंट्रिकुलर डायस्टोल होगा. बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल हो जाएगा. डायस्टोल हो जाएगा. सिस्टोल मतलब क्या है? कॉन्ट्रैक्शन. डायस्टोल मतलब क्या है? रिलैक्सेशन. बच्चों क्वेश्चन में वापस आते हैं. सेकेंड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोल. नहीं, वहां पे तो फर्स्ट हार्ट साउंड होता है. क्रॉस कर दो. वेंट्रिकुलर डायस्टोल हाँ. एट्रियल सिस्टोल नहीं. एट्रियल डायस्टोल नहीं. तो कौन सा होगा बच्चों? सेकेंड हार्ट साउंड कब आता है? डब कब आता है? जब सेमिलुनर वाल्व के शार्प क्लोजर होगा और वो एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल मतलब बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल में होगा. तो कौन सा आंसर हो गया बच्चों? अब तो बता सकते हो, बता दो. ऑप्शन बी विल बी द आंसर ओवर यार. कौन सा आंसर हो जाएगा बच्चों? ऑप्शन बी. सेकेंड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग, कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन बी वेंट्रिकुलर डायस्टोल. सो यहाँ पे कौन सा आंसर होगा? ऑप्शन बी विल बी द आंसर ओवर हियर बच्चों. तो होपफुली बच्चों अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन वेरी वेल. बेस्ट ऑफ लक बच्चों.